रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं आइडियाज़ फरियाल के में ज़बरदस्त नज़ला खांसी से निजात के लिए बेहतरीन जो शानदार आइडिया, जिसके इंग्रेडिएंट्स में शामिल है अदरक, लौंगे, जो शानदार 1 चम्मच या आप कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं, चीनी आधा चम्मच। बर्तन लेंगे और इसमें हम तकरीबन 2.5 कप पानी ऐड कर देंगे। इसके अंदर हम अदरक और लौंगों को ऐड कर देंगे और तकरीबन 1 कप पानी रह जाने की सूरत में हम इसे निकाल लेंगे और हम इसमें जो शानदार ऐड कर देंगे और थोड़ी सी चीनी ऐड कर देंगे। अब हम आपको सर्व करके दिखाते हैं। ज़बरदस्त गर्मा गर्म जो शानदार रेडी है, आज ही बनाएं, आज ही इस्तेमाल करें। इस तरह के ज़बरदस्त और मुनफरिद आइडियाज़ जानने के लिए अपना चैनल आइडियाज़ फरियाल के लाइक, फॉलो एंड सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार दें, हमें आपकी कमेंट का इंतज़ार रहेगा। मिलते हैं एक न्यू इंटरेस्टिंग आइडिया के साथ। जज़ा अल्लाह।